पंजाब में ये चिन्योट का ब्रिज है और इसके नीचे से इस वक्त 8.5 लाख क्यूसेक का पानी जो है वो गुजर रहा है। गुज़िश्ता कुछ घंटों में यहाँ से 8 लाख से ऊपर पानी मुसलसल गुजरता रहा है। और ये चिनाब का पानी जो है ये डाउन स्ट्रीम अब जाकर आगे जंग डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पर हिट करेगा। और इतना ज़्यादा पानी जब जंग में जाएगा तो जंग शहर को बचाने के लिए जो इंतज़ामिया है उसने वहाँ पर कुछ इंतज़ाम किए हैं। उसमें से जो एक मेजर उन्होंने लिया वो ये है कि वहाँ पे एक रिवाज ब्रिज है जो बहुत पुराना ब्रिटिश दौर का ब्रिज है। उससे थोड़ा सा पहले 3 किलोमीटर दूर जो रेलवे लाइन है उसके ऊपर बंद है। बंद को एक कंट्रोल एक्सप्लोजन के ज़रिए ब्रीच किया गया है। इसी तरह रास्ते में और एक दो पॉइंट्स के ऊपर वहाँ पर ब्रीच किया गया है ताकि ये जो पानी यहाँ पर जा रहा है उस तरफ जा रहा है इसके दबाव को कम किया जा सके और उससे जो जंग शहर है उसको नुकसान ना हो। इसी तरह ये पानी जब जंग से गुजरेगा तो उसके बाद ये आगे मुल्तान को हिट करेगा और फिर ये फर्दर डाउन स्ट्रीम जाके पंजनत के मकाम पर ये दरियाए सतलुज में मिल जाएगा और फिर दरियाए सतलुज आगे जाके दरियाए सिंध के साथ शामिल हो जाता है। तो ये दरियाए चिनाब जो है इसके अंदर इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब है मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर, और ये उनमें से एक पॉइंट है जहाँ पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है और इस वक्त भी यहाँ से गुजर रहा है। तो चिन्योट शहर जो है इसके इर्द गिर्द जो चिन्योट का इलाका है इसके इर्द गिर्द जितने देहात और गाँव हैं उनमें से बहुत से देहात इस वक्त ज़ेरे आब आ चुके हैं। जो चिनाब ने पानी यहाँ से निकाला है अप स्ट्रीम भी और डाउन स्ट्रीम भी, तो बहुत से इलाके जो हैं वो डूब चुके हैं। यहाँ से जो सरगोदा की तरफ रोड जा रहा था वो भी डिस्कनेक्ट हुआ है, वो उसका कुछ हिस्सा सबमर्ज हो गया पानी में। इसी तरह जो बाकी कुछ रोड लिंक्स हैं वहाँ पे भी पानी रोड के ऊपर आया है। जो यहाँ से पानी गुजर रहा है उसको देखने के लिए इंटरेस्टिंगली यहाँ पे चिन्योट से बहुत सारे लोग, ये देखें आप, पुल पूरा जो है ना वो भरा हुआ है। लोग जो हैं वो अपनी मोटर बाइक्स और रिक्शों के ऊपर बाकायदा वो यहाँ पर आके वो देखने के लिए इकट्ठे हुए हैं। तो इस इलाके को उसने अच्छा खासा मुतासिर किया है और ख़तरा ये है कि आगे जंग और फिर उससे आगे मुल्तान के इलाकों को भी मुतासिर करेगा। तो इसके लिए इंतज़ामिया और जो रेस्क्यू के इदारे हैं वो अलर्ट के ऊपर हैं कि किसी किस्म की भी सिचुएशन बने तो उसको संभाला जा सके।